अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद रमज़ान आशिक एगलैंड ट्रेडर लाहौर से जी। आज माशाल्लाह आपके लिए लेके आए जी HHG क्वीन का मॉडल। मुर्गी के लिए 52 है की कैपेसिटी में, और बर्ड्स के लिए आपको पता माशाल्लाह काफ़ी किस्म के अंडे आ सकते हैं इसमें। इसका विज़िट भी करवाते हैं माशाल्लाह। पहले लुक आपको चेक करवाते हैं माशाल्लाह। ये HHG क्वीन का मॉडल है। डबल ग्लास में इसका ऊपर वाला टॉप है, ठीक हो गया है। एग टर्निंग ऑटोमेटिक रोटेट है। उसके अलावा इसका टेम्परेचर और नमी इसलिए नहीं शो हो रही क्योंकि इसके अंदर पानी नहीं डाला। आप इधर से पानी डाल के, ठीक है, जब आप पानी डालेंगे तो ऑटोमेटिकली नमी का डिस्प्ले इसके ऊपर शो हो जाएगा, ठीक है। वैसे इसकी 60 नमी सेट है, ठीक है। टेम्परेचर इसका 38 सेट है। आप इसे प्लस माइनस करके अपनी मर्ज़ी का टेम्परेचर भी सेट कर सकते हैं माशाल्लाह। उसके अलावा प्रॉपर इसको सेटिंग बताते हैं। ये देखिए जी, ये आ जाता है जी लोअर टेम्परेचर, ठीक हो गया। और मतलब सबसे नीचे आएगा तो इधर तिकर ही आएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा। ये आ जाता है जी हाई टेम्परेचर 40 तिकर, ठीक है। प्रॉपर सेटिंग, ये जो ओरिजिनल सेटिंग है वो आपको दिखा रहा हूँ। उसके अलावा आ जाता है जी ये 1 पॉइंट ऊपर जाएगा, जैसे 38 से ऊपर जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली ट्रिप हो जाएगा। अगर आप ज़्यादा पॉइंट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। ये जी 1 पॉइंट नीचे आएगा तो ऑटोमेटिकली उधर ऑन हो जाएगा टेम्परेचर। आप अपनी मर्ज़ी से कोई 2-3 पॉइंट करना चाहें वो भी कर सकते हैं। उसके अलावा ये आ जाता है कैलिब्रेशन। अगर आपने ये आ जाती है कैलिब्रेशन, ठीक हो गया। आप कैलिब्रेशन भी करना चाहें तो इसमें कैलिब्रेशन कर सकते हैं प्लस माइनस करके। जिस तरीके से आपका अगर कोई आपने अच्छा मीटर रखा हुआ है तो आप इसमें कैलिब्रेशन भी कर सकते हैं माशाल्लाह। ये चेक करें जी HHG क्वीन का मॉडल माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आपको एगलैंड ट्रेडर से अल्हम्दुलिल्लाह सारे इंक्यूबेटर मिल जाएंगे 8 अंडों से लेके 528 अंडों तक इस टाइम हमारे पास स्टॉक अवेलेबल है। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है जी, ये है जी 0300 129 4129, ठीक है। उसके बाद बड़े भाई आ गई मोहम्मद आज़म 0301 4289 531 एगलैंड ट्रेडर अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अलावा भी आपको शो करवाते हैं जी। ये देखिए माशाल्लाह अभी काफ़ी ज़्यादा इंक्यूबेटर हैं जो डिस्प्ले के अंदर नहीं लगे, लेकिन हमसे HHG के, इंटेलिजेंट के और युवाओं के अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी इंक्यूबेटर अवेलेबल मिल जाएंगे माशाल्लाह। आपको शो भी करवाते हैं जी। ऑल पाकिस्तान कैश ऑन डिलीवरी और कार्गो अवेलेबल है। दुआ में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।